हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैंने ये मंगाए हैं ब्लूटूथ ईयरबड्स जिसका नाम है i12 फ्रॉम फ्लिपकार्ट। इसका प्राइस है 389 रुपीज़। इस पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाई है जो कि 5 मिनट की है। मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप जाके उसे देख सकते हैं। उसमें मैंने इसके टच कंट्रोल के बारे में, इसकी बैटरी लाइफ के बारे में और ये कैसे काम करता है उसके बारे में सब कुछ डिटेल में समझाया है, तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। एंड ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें मेरे चैनल को। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सी यू सून।